नमस्कार दोस्तों। आज हम सिखाते हैं कि कैसे आप अपने मोबाइल में अलार्म क्लॉक सेट कर सकते हो ताकि आपको सही टाइम पे वो रिमाइंड कराए। ओके, मान लीजिए कि आपने शाम को 5 बजे स्टडी करनी है, तो हम यहाँ जो है न्यू अलार्म सेट कर सकते हैं 5 PM। ओके, ये हमने सेट कर दिया और इसका रिंग अलार्म नेम लिख सकते हैं इवनिंग स्टडी टाइम, इवनिंग स्टडी रिमाइंड। ओके, तो हमने ये लिख दिया। अब हमने इसकी घंटी भी फिक्स कर देनी है, हल्का सा साइलेंस में हो। साइलेंस वाला अच्छा है। ओके, ये हमने फिक्स कर दिया। मुझे वाइब्रेशन चले, वाइब्रेट हो या ना हो, नहीं होना चाहिए। ओके, रिपीट हो कि ना हो, कौन से दिन रिपीट करना है, संडे को रहने दो। ओके, क्योंकि छुट्टी का दिन होता है, मंडे ट्यूसडे एक दिन छोड़ देंगे हम इसे। ओके, तो हर रोज एक्सेप्ट संडे ये आपको रिमाइंड कराएगा। ओके, तो ये हमने सेट कर दिया। जैसे आज इवनिंग 5 बजे यह घंटी ऑन होगी। ओके, इस तरह आप अलार्म क्लॉक जो ट्रेडिशनल होती थी अब इस मोबाइल में यूज़ कर सकते हो। ओके, थैंक यू वेरी मच।